ये दुनिया में एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसे छूने के बाद आपकी मौत भी हो सकती है। इस पक्षी का नाम हुडेड पिटोय है, जो कि न्यू गिनी इंडोनेशिया में पाया जाता है। इस पक्षी को छूने का मतलब मौत को दावत देने जैसा है, क्योंकि पंखों को छूने मात्र में ही आपको ऐसा महसूस हो सकता है जैसे उसमें आग लग गई हो, और बॉडी में इसका घातक जहर भी फैल सकता है, जो पैरालिसिस और यहाँ तक कि मौत का भी कारण बन सकता है। पिटोय की लगभग 6 प्रजातियां हैं, जिसमें से हुडेड पिटोय सबसे घातक है, इसलिए भूलकर भी इस पक्षी को हाथ नहीं लगाना चाहिए।